नमस्कार, मैं डॉक्टर एस एम शेख हूँ और वर्तमान में प्रबंधक शासकीय कुक्कुट पालन प्रक्षेत्र इंदौर पर पदस्थ हूँ। एमोजे लाइन परिसर इंदौर पर स्थित कुक्कुट पालन प्रक्षेत्र इंदौर, जहाँ वर्तमान में लो इनपुट टेक्नोलॉजी के आरआई और ब्रीड के 2000 पक्षियों का संगोपन किया जा रहा है। पशुपालन विभाग द्वारा यहाँ से केंद्र शासन और राज्य शासन की विभिन्न योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाता है। कुक्कुट प्रक्षेत्र पर वर्तमान में प्रतिदिन संचालित किए जाने वाली गतिविधियों का एक संक्षिप्तता विवरण आपके सामने प्रस्तुत है। ये प्रक्षेत्र का मेन एंट्रेंस गेट है और पीछे आप जो सामने देख रहे हैं ये पूरी हैचरी बिल्डिंग है, जिसमें जनरेटर से पूरा पावर बैकअप दिया हुआ है और ये एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक भी इसी बिल्डिंग में है। यहीं से पूरी फार्म की पूरी गतिविधियों का संचालन किया जाता है। बायोसिक्योरिटी के मद्देनज़र प्रक्षेत्र में यहाँ से यहाँ से आगे जाना जो है बिना अनुमति के यहाँ से किसी को आगे प्रवेश नहीं करने दिया जाता है। ये फॉर्म पर स्ट्रीट ब्रूडर हाउस है, जहाँ पर एक दिवसीय पेरेंट चूज़ों को लाकर उनका संगोपन किया जाता है। पेरेंट को बढ़ाकर अंडे प्राप्त किए जाते हैं और अंडे को हैचर मशीन में रखकर बच्चे निकाले जाते हैं। इन बच्चों को 28 दिन तक पालने के पश्चात विभिन्न योजनाओं में हितग्राहियों को प्रदाय किया जाता है। वर्तमान में जो चूज़े आप देख रहे हैं ये 1 सप्ताह पुराने हैं और इन्हें 28 दिवस तक जो है रेयरिंग करने के बाद प्रदाय किया जाएगा विभिन्न हितग्राहियों को। पॉज हो गया क्या? हाँ, ये पूरी ब्रूडर हाउस की लाइटिंग व्यवस्था है। पूरे ब्रूडर हाउस को में लाइटिंग व्यवस्था इस टाइप से की जाती है क्योंकि हीटर और बहुत ज़्यादा बल्ब रहते हैं और पावर का बहुत ज़्यादा लोड रहता है, इसलिए वो जले नहीं। ये सामने आप जो दिख रहे हैं ये चिक हाउस की जो चिक्स की प्लेट्स हैं, जिसमें फीडर बोलते हैं इसको, जिसमें फीडिंग किया जाता है। और साथ में जो वाटरस भी हैं, पानी के बर्तन, जिसमें दिन में 2 बार पानी डाला जाता है। और मॉर्निंग आवर्स में जो है हम इसमें मेडिकेटेड वाटर डालते हैं और उसके बाद दिन भर जो पानी पक्षियों को उपलब्ध कराते हैं वो सादा पानी रहता है। और ये एक ब्रूडर हाउस है जिसमें बल्ब लगा दिए जाते हैं। ये टेम्परेचर के हिसाब से जब जैसा वातावरण रहता है उस हिसाब से इस ब्रूडर का टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है। टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए लाइट्स के जो है हीटर्स भी ब्रूडर में लगे हुए हैं। ये अब हम ग्रोवर हाउस की ओर जा रहे हैं और जब चिक जो है 7 से 8 हफ्ते का हो जाता है उसके बाद इसको इस ब्रूडर हाउस में इसमें आप ये देखें पूरी ऑटोमेटिक वाटरिंग सिस्टम के लिए चैनल डाल रखी है। ये पानी की टंकी से पानी जा रहा है, ये पानी जाके सीधे जो ऑटोमेटिक ड्रिंकर्स हैं, सामने आप जो गोल कलर के देख रहे हैं ये ऑटोमेटिक ड्रिंकर्स हैं। इसमें डायरेक्ट मुर्गी जितना पानी पीती है, जितना पानी उसमें कम होता है उतना पानी ऑटोमेटिक उसमें आ जाता है। ये सामने जो लेबर अभी फीड डाल रहा है ये फीडर्स हैं, जिनको दिन में एक बार भर दिया जाता है, तो ये दिन भर ऑटोमेटिक जब जैसे जैसे मुर्गी उनको हिलाती हैं ये ड्रिंकर है और जैसे जैसे वो ड्रिंकर ये फीडर हिलते हैं तो दाना ऑटोमेटिक नीचे गिरते जाता है। ये सामने जो अभी आप ग्रोवर पेरेंट देख रहे हैं ये RIR ब्रीड का है और ये करीबन अभी जो है 14 सप्ताह का है। ये मेडिकेशन इस तरह किया जाता है, पानी की जो टंकी शेड में लगी है इसमें प्रतिदिन प्रातः काल पे इसमें मेडिकेशन जो भी करना होता है या वाटर ट्रीटमेंट जो करना रहता है हमको इसमें डाल देते हैं और ये फिर ऑटोमेटिक सारे ग्रोवर्स में चले जाता है। ये हम लेयर हाउस की तरफ आ गए। गर्मी में लेयर्स को
ज़्यादा टेम्परेचर नहीं आए, इसलिए हम उसमें पंखे भी लगा देते हैं। ये नेस्ट बॉक्स दिख रही है, अंडा जहाँ पे मुर्गी अंडा देती हैं, मुर्गी जब इसमें अंडा देती है तो ऑटोमेटिक अंडा रोल होके बाहर आ जाता है। देखिए, ये आपको एक सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए बता रहे हैं कि अंडा किस टाइप जब मुर्गी देती है तो अंडा ऑटोमेटिक रोल होके बाहर आ जाता है। ये नेस्ट बॉक्स से का एडवांटेज ये है कि इसमें अंडे गंदे नहीं होते, अंडे बिल्कुल साफ़ रहते हैं, और जितना अंडा साफ़ रहेगा उतना इन्फेक्शन लोड कम रहेगा और उतने अच्छे चूज़े हमें प्राप्त होंगे। ये हमारा जो लेयर पेरेंट है, जो जिसमें भी पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम है, जिसमें वो ऑटोमेटिक ड्रिंकर, ऑटोमेटिक फीडर सब कुछ लगे हुए हैं। फार्म पर प्रतिदिन सुबह और दोपहर दोनों टाइम जो है साफ़ सफाई का खास ध्यान रखा जाता है। ये लेयर हाउस नंबर 2 है हमारा, जहाँ पे दूसरे पेरेंट हैं हमारे पास। और यहाँ भी पूरा सिस्टम वैसा कि वैसा ही है कि ऑटोमेटिक फीडिंग, ऑटोमेटिक ड्रिंकिंग, और बीच में सेपरेशन कर रखा है ताकि कभी भी कोई प्रॉब्लम आए तो बर्ड्स को, मेल फीमेल को अलग किया जा सके। ये पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम है। जो वाटर चैनल डली हुई वो दिखाई जा रही है आपको। ये हैचरी भवन है हमारा बायो सिक्योरिटी के लिए। यहाँ पे एंटर होने से पहले ये जो है एक ट्रे बनी हुई है जिसमें जो है मेडिकेटेड वाटर होता है। नॉर्मली इसमें फॉर्मलिन या कार्सुलिन टीएच या कोई भी दूसरी दवाइयाँ जो डाल दी जाती है, ताकि बाहर से जब भी शेड से हम आए या बाहर से भी कोई अगर आता है तो उसका इन्फेक्शन फूड के थ्रू हैचरी में इंटर नहीं हो। ये सामने आपको जो दिख रहा है ये हमारा हेचर और सेटर है। ये सेटर मशीन है जिसमें अभी वर्तमान में अंडे लोड किए हुए हैं। और ये मशीन्स वही टेम्परेचर मेंटेन करती है जो मुर्गी अंडे देने के लिए उसकी बॉडी का टेम्परेचर अंडे को देती है। वो टेम्परेचर और ये टेम्परेचर उतना ही रहता है। और नॉर्मली 18 डेज तक ये सेटर में अंडे रखे जाते हैं। इसके बाद जो है इसको हेचर में सेट कर दिए जाते हैं। इस हेचर में ये देखिए आप, ये इसमें पूरा अंडे की ट्रे सेट हैं। और ये बाकायदा जो है 24 घंटे के इंटरवल में ये टर्न होती रहती है। जैसे जो मुर्गी जो नॉर्मल टेम उस पर मुर्गी जो है अंडे को टर्न करती रहती है, वैसे कि वैसे ही ये मशीन भी जो है अंडे को टर्न करती रहती है ताकि इवन टेम्परेचर पूरे अंडे को प्राप्त होता रहे। ये टर्न कैसे होती है ये दिखाया जा रहा है आपको। ये देखिए मशीन कैसे टर्न कर रही है। अ- 18 दिन के बाद इन अंडों को हैचर में शिफ्ट कर दिया जाता है। ये देखिए सेटर से अंडे निकाले जा रहे हैं। इनको निकाल के जो है हैचर में शिफ्ट करने की तैयारी चल रही है। ये हैचर मशीन की ओर जा रहे हैं।
ये देखिए ये हेचर मशीन किस तरह काम करती है। अंदर हीटर्स लगे हैं और फैंस लगे हैं, उनसे गर्म हवा आती है और 3 दिन बाद ये इस टाइप के जो है हमको एक दिवसीय चूज़े प्राप्त होते हैं। इसमें जो वीकलिंग्स रहते हैं उनको छांट के जो पूरे हेल्दी चिक्स रहते हैं वो हम ब्रूडर हाउस में शिफ्ट कर देते हैं। ये हमारा एक कोल्ड स्टोरेज है जहाँ पर हम अंडे रखते हैं। ये देखिए इसमें एसी लगा हुआ है, 2-2 टन के 2 एसी इसमें लगे हुए हैं और बाकायदा रैक्स में यहाँ पे अंडा हम स्टोर करते हैं। और यहाँ पे पूरा अंडा एकदम नीट एंड क्लीन करने के बाद ही यहाँ पे इसको स्टोर किया जाता है। ये जो है पोस्टमार्टम किया जा रहा है। प्रतिदिन जो बच्चों की मॉर्टलिटी होती है यानी जो मृत्यु दर होती है उनको प्रतिदिन पोस्टमार्टम करके चेक किया जाता है कि वो किस बीमारी से मरे हैं या नॉर्मल उनकी डेथ है। और पोस्टमार्टम करने के बाद जो उसके ऑब्जर्वेशंस होते हैं उसके अकॉर्डिंगली नेक्स्ट डे उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। ये जो है ऑफिस है हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक है जहाँ से प्रतिदिन पूरे फार्म की गतिविधियाँ संचालित की जाती है। प्रतिदिन जो अंडे प्राप्त होते हैं, जो चूज़ों की मृत्यु दर होती है, उनको कंप्यूटर में बाकायदा डाला जाता है। और अ, पूरे ये हमारी जो है फार्म पर की जो वैन है जिससे हम चूज़े प्रदाय करते हैं। वर्तमान में प्रक्षेत्र इंदौर से केंद्र व राज्य शासन द्वारा संचालित बैकयार्ड योजना, जिसमें 28 दिवसीय 40 चूज़ों लोन पिट टेक्नोलॉजी के रंगीन चूज़ों का वितरण प्रति हितग्राही एवं इसके अतिरिक्त आत्मा योजना, जिसमें खेतीहर किसानों को 28 दिवसीय 65 चूज़ों का वितरण यहाँ से किया जा रहा है। और भविष्य में राज्य शासन की योजना है कि यहाँ पे पेरेंट का भी और वृद्धि की जाएगी और यहाँ से ज़्यादा कुक्कुट पालकों को जो है फ़ायदा मिले। और यहाँ पर कुछ ट्रेनिंग सेंटर्स ऐसे स्टार्ट किए जाएंगे जिससे कुक्कुट पालन को प्रोत्साहन मिले और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों को और अन्य जो इस व्यवसाय से जुड़ना चाहते हैं उनका जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम मदद कर सकते हैं मदद करें। धन्यवाद।